घना जंगल था। वहां एक छोटा सा बंदर रहता था, बहुत शांत, बहुत अकेला। जंगल के सब जानवर उसका मजाक उड़ाते थे, कहते, तू छोटा है, तू कुछ नहीं कर सकता। बंदर चुप रहता, बस मुस्कुराता। एक दिन जंगल में आग लग गई, सब भाग गए, पर बंदर ने एक शेर का बच्चा जलती घास में फंसा हुआ देखा। सबने कहा, वहां मत जा, तू मर जाएगा। पर बंदर भागा। उसने अपनी छोटी सी जान दांव पर लगाकर शेर के बच्चे को बचा लिया। जब शेर को पता चला, वो बंदर के सामने आया। सब सोच रहे थे शेर उसे खा लेगा, पर शेर ने बंदर का हाथ पकड़ लिया और कहने लगा,